अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और आप सबकी दुआओं के साथ अल्हम्दुलिल्लाह हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल, वेलकम टू अनदर रेसिपी। सो जी, आज हमारे किचन में बन रहा है चना चाट। चना चाट बनाने के लिए हमने लिया है 3 गिलास पानी के और उसके बाद हम बाकी चना ऐड करेंगे। यहाँ मैं एक एक गिलास पानी ऐड कर रही हूँ अपने अंदाजे के हिसाब से। जब मैंने देखा तो 3 गिलास पानी था। इसके बाद 1 किलो मैंने लिया है चना, मोटा चना हमने लिया हुआ है। इसको हम बॉईल कर देंगे कुकर में इसलिए ताकि जल्दी से हो जाए और झटपट आसानी से। 1.5 चम्मच मैंने यहाँ नमक लिया हुआ है, वो ऐड कर देंगे। नमक शामिल करने के बाद हमने ढक्कन को बंद कर देना है और प्रेशर देना है। तकरीबन 45 मिनट तक हमने इसको प्रेशर कुकर में डालना है। तकरीबन मीडियम से लो फ्लेम के दरमियान हमने इसको करना है और कुकर को टाइटली बंद कर दिया करें क्योंकि फटने का ख़तरा होता है। जब तक चना अच्छे तरीके से बॉईल हो रहा है, उसके दूसरे साइड पे हमने थोड़े से आलू को बॉईल करना है। अच्छा, यहाँ पे आलू को पूरा हमने बॉईल नहीं किया, 3 से 4 आलू हमने लिए हैं और उसको हमने रफली चॉप्ड किया हुआ है। इस तरह करेंगे तो टेस्ट ज़्यादा अच्छे से आएगा और जल्दी से भी बॉईल हो जाएंगे। इसके ऊपर हमने 1 चम्मच नमक लिया है और 10 मिनट के लिए इसको पकने छोड़ दिया है मीडियम टू लो फ्लेम। 10 मिनट के बाद हम यहाँ आलू चेक करते हैं कि सॉफ्ट हो गए हैं कि नहीं, तो प्रॉपर से सॉफ्ट हो गए थे। ये आलू भी बॉयल हो गए और चना भी 45 मिनट के बाद अच्छे तरीके से बॉयल हो गए हैं। उसे हमने डिश आउट कर दिया है। इसके ऊपर हम थोड़ी सी चटपटी चीज़ें डालेंगे। उसमें से 1.5 कप मैंने इमली की चटनी ली है। ये लिक्विड इमली की चटनी है। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता दीजिएगा। इसके ऊपर 1 खाने का चमचा मैंने नमक डाला है। इसके बाद 2 खाने के चमचे सफ़ेद सिरका हमने लिया हुआ है और वो ग्रेजुअली ऐड करते हैं। पहले 1 खाने का चम्मच ऐड करते हैं, उसको मिक्स करते हैं। उसी के साथ दूसरे खाने का चम्मच डाल देते हैं हम इसमें और मिक्स करते हैं। ये बहुत आसान सी रेसिपी है चाट बनाने के लिए, विद इन सेकेंड्स बन जाती है। इसके बाद हमने आधा खाने का चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है और उसी पे हमने वो चॉप्ड किए हुए आलू डाल दिए हैं। अब इन सारी चीज़ों पे 1 खाने का चम्मच चाट मसाला डाला है। ज़रूरी बात है, चाट है तो चाट मसाला तो जाएगा ही। और इन सारी चीज़ों को अच्छे तरीके से हमने मिक्स कर देना है और मिक्स होते ही हमारी मज़ेदार सी रेसिपी तैयार है। इस चाट को आप शेयर कीजिएगा अपने प्यारों के साथ, अपने दोस्तों के साथ, अपने फैमिली के मेंबर के साथ। तब तक के लिए दीजिए मुझे इजाज़त। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब टू माय यूट्यूब चैनल। क्लिक द बेल आइकन ताकि हर तमाम वीडियो आपको फ्री में देखने को मिले। ओके, अल्लाह हाफिज़। दोबारा मुलाकात होगी नए वीडियो नए रेसिपी के साथ।